नमस्कार मित्रों, मेरे चैनल हेल्दी योगा बाय मीना कुमारी आनंद में आज आप सबका स्वागत है। आज मैं बताऊंगी कि केवल एक दिव्य औषधि के द्वारा हम विभिन्न प्रकार की बीमारियों को कैसे दूर कर सकते हैं। इस दिव्य औषधि का नाम है भूमि आंवला और इसे भूमि आंवला भी कहा जाता है। इसकी पहचान क्या है? इसकी पहचान ये है, एक तो ये अपने आप उगता है, कुदरत इसे अपने आप उगाती है और ये बरसात के दिनों में बहुत अधिक उगता है, गमलों में भी आता है और धरती पर भी आता है। अब इसकी पहचान क्या है? इसकी पहचान ये है कि इसके पीछे छोटे छोटे आंवले होते हैं। इसके पीछे छोटे छोटे आंवले होते हैं, छोटे छोटे आंवले होते हैं। छोटे छोटे आंवले होते हैं इसके पीछे। इसकी यही पहचान है कि इसके पीछे छोटे छोटे आंवले होते हैं। ये विभिन्न रोगों में, कई रोगों में काम आता है। जैसे कि सबसे पहले तो ये लीवर डिसीज़ को ठीक करने के काम आता है। जैसे कि लीवर में सूजन है, पेट में सूजन है, इनलार्जमेंट ऑफ लीवर है, फैटी लीवर है और डायबिटीज़, गठिया के रोग और पुराने से पुराना बुखार, पुरानी से पुरानी खांसी और हाई बीपी इत्यादि रोगों में यह काम आता है। अब इसका प्रयोग कैसे करना है? सबसे पहले मैं आपको लीवर की प्रॉब्लम में बता रही हूँ। लीवर की कोई सी भी प्रॉब्लम हो आपको, तो इसको जड़ समेत, इसकी जड़ और पत्ते यानी कि पूरा इसको उबालकर इसका पानी पीने से लीवर की सारी प्रॉब्लम्स ठीक होती हैं। बुखार में, बुखार बहुत समय से चल रहा है और कभी उतर जाता है और कभी चढ़ जाता है, लेकिन पूरी तरीके से ठीक नहीं हो रहा है, तो इसी के पूरे को और गिलोय लेकर और मुलट्ठी को पानी में उबालना है और फिर उस पानी को पीना है। इससे पुराने से पुराना बुखार भी ठीक हो जाता है। खांसी बहुत समय से चल रही है, ठीक ही नहीं हो रही है, आप परेशान हो चुके हैं, तो इसमें तुलसी मिलाकर उबालें। जैसे 1 गिलास आपने उबाला है तो 1 कप जितना रह जाए तो उस पानी को पीने से आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। डायबिटीज़ के रोग में इसको उबाला, पानी को उबाला, 1/4 रह गया, उसमें काली मिर्च, पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर मिलाकर पीने से डायबिटीज़ और मूत्र संबंधी रोगों में आराम मिलता है। जो डायबिटीज़ में बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है, उसमें मरीज को आराम मिलता है। घुटनों के दर्द में इनके पत्तों को पीस लीजिएगा, और इन पत्तों में काला नमक मिलाकर आप अपने घुटने पर, कोहनी पर, जहाँ पर भी दर्द है, आप हड्डी संबंधित लगाने पर उसमें आराम मिलता है। मुंह के छाले ठीक नहीं हो रहे हैं तो केवल इसके पत्तों को चबाइएगा और थूक दीजिएगा। इससे जो मसूड़े फूले हुए हैं और जो छाले पड़ते हैं वह ठीक हो जाएंगे। इसके पत्तों को खाने से जो बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर है, हाई बीपी है, उसमें नॉर्मल होने लगता है और मरीज के हाई बीपी होने पर जो सर में भयंकर दर्द हो रहा होता है उसमें आराम आने लगता है। तो मित्रों, ये भूमि आंवला एक दिव्य औषधि है, जीवन रक्षक औषधि है। इसका प्रयोग कीजिएगा और स्वस्थ रहिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और अपने कमेंट्स भी ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद मित्रों, धन्यवाद।